I tell you, इस घर में कुछ नहीं मिलता, you know? क्या? एक भी सब्जी नहीं? फिर रोहित को अपने विटामिन्स किस तरह से मिलेंगे? No green leafy vegetables, एक गाजर तक नहीं। दादी, क्या? एक सेकंड। दादी को नहीं पता कि हमारे नए गोदरेज H2O में है सेपरेट वेजी ड्रॉर, जो रखे सब्जी सब्जी की जगह और खाना खाने की। मम्मी जी, गाजर दो। गोदरेज अप्लायंसेस सोच के बनाया है।